बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, रशीद की वाड़ी पे आए हैं। यहाँ पंजाब नस्ल की कुछ पट्ठे खीरी पट्ठे लेके आए हैं। बीच में राजनपुरी भी नज़र आ रही, काली डब्बियाँ हैं, नागरी डब्बियाँ हैं। यंग फ्रेश माल लेके आए जी। कमांडो प्रिंट में चेक कर रहे हैं, यही राजनपुरी भी वाइट आइज में आई हुई हैं। तो कम से कम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है रशीद, ठीक हो? हसन भाई आप सुनाओ, तबीयत ठीक है? खैरियत से, शुक्र है। अच्छा ये बताएं, ये कितने पट्ठे हैं और कितने इसमें नर हैं? हसन भाई ये 12 पट है, 2 नर है इनके अंदर। अच्छा, तो क्या इनकी एज उम्र में आइडिया दें, फिर रेट का भी पूछते हैं पहले। हसन भाई 4 महीने से लेके 6 महीने तक पट है। चलो जी, 4 महीने से लेके 6 महीने की खीरी पट्ठे हैं। तो इसमें आपको जैसे कि आप देख सकते हैं सारी राजनपुरी के भी 1-2 दाने नजर आ रहे हैं, बाकी काली डब्बियां हैं, नागरी भी नजर आ रही हैं, फ्रंट है, फैसलाबादी है, मिक्स है माशाल्लाह। सब चीज़ें मिक्स नजर आ रही हैं। रशीद भाई, क्योंकि दाने आपके पास माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा हैं, तो कोई आइडिया देंगे जो आपके जो नर बच्चे हैं तो वो क्या रेट में आएंगे? थोड़ा पकड़ के दिखा दें एक आध, फिर बाकी पट्ठों का रेट पूछता हूँ मैं आपसे। इनके माशाल्लाह हसन भाई ये बच्चे हैं। अच्छा, दोनों काले डब्बे में आ रहे हैं? पॉइंट वाले बच्चे। अच्छा, ये मुंडे में ये एक वाला और एक सींगों में। अच्छा, क्या ये अलग बता दो, एक एक का जोड़ी का बता दो। इस भाई को इकट्ठे चाहिए तो इंशाल्लाह पुट्ठे में लगा दूंगा। इसका चेहरा दिखा जरा, इस वाले का। फार्म वाले भाई राब्ता करे उनके लिए माशाल्लाह। ठीक हो गया जी। चेक करो हसन भाई, क्या पुट्ठा हो जाएगा? ये 43,000 रुपए का पट। 43,000 के हिसाब से होएगा। अच्छा, इधर से थोड़ा सा आइडिया देना शुरू करें। नागरी डब्बी खड़ी हुई है यहाँ पर, अच्छे कलर प्रिंट में, वाइट आइज में। क्या आइडिया है इसका लोगों के लिए? थोड़ा सा आइडिया हो उनको पे क्या आए और कितने तक का माल उनको मिल जाएगा यहाँ पर? अकेले लेंगे तो ये देंगे 40,000 रुपए में। 40,000 रुपए का एक दाना होगा। और लॉट लेता है आपसे कुछ 5 दाने ले ले, या जोड़ी जोड़ी उठाता है जो घरों वाले उठाते हैं, जैसे ये 4 दाने उठा लिए मिसाल के तौर पर। इसमें एक राजनपुरी भी है और बाकी ये पंजाब नस्ल की अबलक भी है और ये नागरी डब्बी भी है। तो क्या ये मतलब 4 दानों का सेट कितना हो जाएगा? ये 5 दानों 42 का लगा देंगे। एक लेवे 4, जैसे एक ब्रीडर डाल लिया और इसे 4 पट्ठे डाल लिए यहाँ पर, 42 के हिसाब से हो जाएंगे। 40 के लगा दूंगा। 40 के हिसाब से। और कोई ये रेट नहीं देगा हसन भाई। नहीं, रेट मुनासिब है। बाकी ये है कि खीरी पट्ठे हैं जी, किसी ने शौक पूरा करना है। अच्छा, ये बकरी का बताओ, एक बीच में बकरी दांतों में क्या है? बिकी हुई है हसन भाई, सेल हो गई है। तो लोगों को आइडिया बताओ ना, ये कितने की सेल की है ये वाले? हसन भाई 60,000 की 2 दान। 60,000 की 2 दान पट बेची है जी। एक झोल किया हुआ है इसने। और बाकी ये पट्ठे हैं जी माशाल्लाह। लाहौर के पट्ठों का शौक करता है, ये हमें पट्ठे दिखाएं। तो ये खीरी पट्ठे आ गई हैं रशीद के पास। आए हैं इसके साथ, इसकी वार्ड आड़त का विजिट कर रहे हैं। इंशाअल्लाह आप लोगों को पंजाब नस्ल का शौक पूरा होगा। ठीक हो गया रशीद, अपना नंबर बोल दो, लोकेशन बता दो। 0316 88 75 839। 839। प्यार मोहब्बत हो जाएगा। कुछ जोड़ी लेता है, ये ज़्यादा लेता है। और मक्खी चीनी का माल आपके पास बड़ा खड़ा हुआ है, सब दिखाओ। ठीक हो गया जी। बाकी आप रशीद की आड़त पे तशरीफ लाएंगे तो इसके मक्खा चीनी की आपको कलेक्शन अच्छी मिलेगी। बड़े सेक्शन में बड़ी बकरियां हैं, बच्चों के साथ भी मिलेंगी और दूध वाली बकरी में आपको मिल जाएंगी इंशाअल्लाह। अच्छे कलर प्रिंट में बकरियां, सारे पंजाब नस्ल का शौक यहाँ आपको पूरा होगा। काफ़ी ज़्यादा माल खड़ा हुआ है जी, तो विज़िट तो बनता है यहाँ पर। आप तशरीफ़ लाएँ और पंजाब नस्ल का मक्खा चीनी का शौक पूरा करें। काफ़ी तादाद में माल खड़ा है, यहाँ पर आना पड़ेगा। तादाद ज़्यादा है। गब्बन बकरियाँ भी आपको मिलेंगी, बड़े हवाने वाली और बड़े स्ट्रक्चर वाली। यहाँ तशरीफ़ लाएँ और अपने पसंद का जानवर सेलेक्ट करें, आपको अच्छे मुनासिब रेटों में इंशाअल्लाह ताला मिल जाएगा। अच्छा, ये काली डब्बी में बकरी आई हुई है, बड़े स्ट्रक्चर की, बड़े यूथ की बकरी, वाइट आइज में, कानों की लेंथ चेक करें और बड़ी स्ट्रक्चर की बकरी है ये माशाल्लाह। और ये दो बच्चे इसके साथ हैं। अच्छा, नर मादी हैं। एक नागरी डब्बे में आ रहा है और एक काले डब्बे में। ब्रीडर पे एक गया हुआ है बकरा बच्चा और एक माँ पे गया हुआ है। बड़े स्ट्रक्चर की बकरी है। बाकी रशीद का नंबर आपके पास आ गया कि आड़त में विजिट करें। सारा माल यहाँ पर खड़ा हुआ है। मक्खा चीनी का पंजाब नस्ल का शौक पूरा आपके पास होगा।